गोरखपुर में सुबह हुई बारिश के बीच नगर आयुक्त गौरव सिंह सोगरवाल द्वारा पूरे शहर का निरीक्षण किया गया। निरीक्षण के दौरान सिविल लाइन स्थित एचपी स्कूल वाली गली में जल भराव की स्थिति पाई गई, जिसकी तत्काल निकासी सुनिश्चित कराने हेतु जोनल अधिकारी एवं सफाई निरीक्षक को निर्देशित किया गया। नगर आयुक्त गौरव सिंह सोगरवाल द्वारा समस्त जोनल अधिकारी एवं सफाई निरीक्षकों को अपने अपने क्षेत्र में भ्रमण करके नालियों की लगातार सफाई कराते रहने हेतु निर्देशित किया गया। इसके साथ ही निर्माण विभाग के समस्त अवर अभियंता, सहायक अभियंता एवं अधिशासी अभियंता को भी बारिश के दौरान फील्ड में रहकर अपने क्षेत्र में रखे पंप तथा संपवेल आदि को चलवाने हेतु निर्देशित किया। इसके अलावा नगर आयुक्त गौरव सिंह सोगरवाल द्वारा जलकल विभाग की सक्शन मशीनों से सड़क किनारे जगह जगह लगे पानी को हटाने हेतु निर्देशित किया गया।